सही हो जाएगी ना ये पानी पी के? ये तो सही। हाँ पीनी। इसको ड्रॉपर से पिलाओ, ड्रॉपर दूँ? तो कह रहा था मामा जी चिड़िया का बच्चा ज़मीन पे पड़ा हुआ है और उसे उड़ा नहीं जा रहा, तो क्या मैं उसको ऊपर ले आऊँ? तो मैंने कहा जाओ ले आओ उसको, देखते हैं क्या है। ज़ेब कह रहे थे इसको ऐसा करते हैं, थोड़ा सा कोई दाना शाना खिलाते हैं। चावल पड़े हुए थे मेरे पास, मैंने 1-2 दाने इसके मुंह में डाले थी, बस पानी उसको टाइम पे नहीं ना मिल सका, तो इस वजह से वो उसको डिहाइड्रेशन हो गई। तो डिहाइड्रेशन का लेवल ज़्यादा हो गया तो बस नहीं रह सकी। ऐसे लग रहा है जैसे मुझे रोना आ रहा है। हमारे दिल बहुत नाजुक है। ये देखो मेरे बच्चों के दिल अजीब से हुए हैं।